ये जो है टॉर्डेक्स सिरप जो है ये कफलिंकटस सिरप है और इसकी कॉम्बिनेशन भी बहुत ही अच्छी है और टॉर्क्यू कंपनी की बनाई हुई ब्रांड है। ये टॉर्क्यू कंपनी जो है बहुत ही अच्छी ब्रांड है और टॉर्डेक्स सिरप कफलिंकटस सिरप है जो 100 ml की बोतल में उपलब्ध है मार्केट में। दोस्तों इसे कब उपयोग करनी चाहिए इसे समझते हैं। कफ प्रॉब्लम यानी गले में बार बार यदि आपकी कफ की समस्या बन रही है या गले में कफ जमा होने का एक सामान्य स्थिति है, किसी भी व्यक्ति को ठंडी में यह कफ बनी रहती है या जम जाती है तो यह एक सामान्य प्रक्रिया है, वो किसी को भी हो सकती है। अक्सर ठंडे पानी यानी बरसात के सीजन में ये समस्या देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों उसे ठीक करने के लिए एक अचूक उपाय है, वो है कफ सिरप और इसे बचने का भी तरीका मैं बताता हूँ। तो दोस्तों गले में बार बार खराश और कफ जमी रहती है तो आप टॉर्डेक्स सिरप जरूर लें। वीक इम्यूनिटी होने पर यह समस्या किसी को भी तुरंत हावी हो जाती है यानी प्रभाव बना देती है। तो दोस्तों आपकी समस्या वीक इम्यूनिटी है तो आपकी यह गले में खराश एवं खांसी जो है सूखी खांसी बार बार होती है और वह ठीक भी नहीं होती। ये ठंडी के सीजन में अक्सर होती है। तो दोस्तों इसे ठीक करने के लिए टॉर्डेक्स सिरप, इसकी कॉम्बिनेशन डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड एंड फेलिनोफेनिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनाइन मेलाइट सिरप है जो कि बहुत ही बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। दोस्तों ये कॉम्बिनेशन डेक्सामेथासोन जो है ये जो है आपकी इन्फेक्शन को साफ करके जिससे नाक बंद होने एवं नाक से पानी बहने की समस्या को यह डेक्सामेथासोन पूरी तरह से ठीक करती हैं, जिससे जो है रक्त वाहिकाओं को साफ करके इन्फेक्शन को वो हटाती भी है। और दोस्तों साफ करती है यानी दूषित पदार्थ को साफ करती है, जिससे हमारी मस्तिष्क यानी माथे में जो इन्फेक्शन जो होती है सर्दी एंड कोल्ड फ्लू के कारण से जो है माथा भारी भारी की समस्या बनी रहती है, उसे जो है फेनिरोफेनाइन जो है वह ठीक करती है। तो ये कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़बरदस्त है। और दोस्तों क्लोरोफेनाइन मेलाइट सिरप जो है बार बार यदि आपकी छींक आ रही है खांसी के कारण से और दर्द बनी रहती है माथों में, तो ये जो है क्लोरोफेनाइन यह काम करती है। इससे जो है खांसी पूरी तरह से ठीक भी हो जाती है और सूखी खांसी का एकमात्र इलाज है जो है टॉर्डेक्स सिरप या किसी भी कंपनी का सिरप आप ले सकते हैं जिसमें कॉम्बिनेशन ये होना चाहिए और जो है अच्छी कंपनी का सिरप हो। इससे जो है खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाती है। और साथ ही दोस्तों मैं कहना चाहता हूं कि किसी भी व्यक्ति को जो बार बार गले में कफ जमने की प्रक्रिया बन रही है तो ये एक गंभीर बीमारी का संकेत भी हो सकता है। तो इसे ज़्यादा देरी या कफ बनने ना दें, इसे जो है तुरंत इलाज करें और डॉक्टर से मिलें। दोस्तों साथ ही साथ यदि आपकी कफ की समस्या ठीक नहीं हो रही है तो इस सिरप के साथ आप एंटीबायोटिक को लेना ना भूलें। इस सिरप को आइए खोलते हैं किस तरह का ये सिरप मिल जाता है। तो दोस्तों इसमें इस तरह का सिरप मिल जाता है जो पूरा ग्रीन कलर का सिरप मिल जाएगा और ये एडल्ट के लिए दोस्तों बड़े व्यक्ति के लिए 2 ढक्कन, इस ढक्कन से 2 ढक्कन पीना है सुबह, 2 ढक्कन दोपहर और 2 ढक्कन रात में पीना है। इससे जो है खांसी की समस्या बिल्कुल ठीक भी हो जाएगी। और साथ ही एंटीबायोटिक 2 एंटीबायोटिक बहुत ही अच्छी हैं और खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों, तो उसे भी लेना ना भूलें। ये एजिथ्रोमाइसिन खांसी के लिए बहुत ही बेस्ट अच्छी और सुरक्षात्मक एंटीबायोटिक है जिससे किसी भी तरह का साइड इफेक्ट भी नहीं है। इस टैबलेट को प्रत्येक दिन 1 गोली खाने की ज़रूरत है। ज़्यादा खांसी है तो आप इसे 5 दिन ले सकते हैं। और साथ ही साथ एक एलर्जिक का सिरप टैबलेट है मोंटिक्लास्ट सोडियम लिवोसेट्रिजिन, इसे भी आप एक बार ज़रूर लें। हो सकता है तो दोस्तों इसे आप स्क्रीनशॉट ले लें, एजिकेम एजिथ्रोमाइसिन 500 और ये लिवोसेट्रिजिन मोंटिक्लास्ट के साथ मिला हुआ। तो ये 5 दिन 1-1 गोली लेने की ज़रूरत है और इसे 2-2 ढक्कन सिरप 1 दिन में 3 बार लेने की ज़रूरत है। इसमें किसी भी तरह का खांसी, गले की खराश की समस्या बिल्कुल अंदर से ठीक हो जाती है और गले की खराश और गंभीर बीमारी के संकेत से आपको बचा भी सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।